किसी भी व्यक्ति की नागरिकता के छीनने से कोई भी लेना देना नहीं है। सीए से सरकार क्या कर रही है, अगर सबको सिटीजनशिप मिल जाएगी 2024 से पहले, इलेक्शन से पहले, तो उनके वोटर हो जाएंगे वो। इस इलेक्शन से हम चाहते हैं कि मोदी जी दोबारा आए। श्री नरेंद्र मोदी, रेदर देन गिविंग स्पीचेस, आई थिंक इट्स मोर इम्पोर्टेंट टू हेल्ड मोर प्रेस कॉन्फ्रेंस। आफ्टर 10 years, I don't think India will be a developed country yet. Lots of conflicts that will happen in the next 10 years. Why do you think that? Because I think we have been fighting over unnecessary things in this present time. What are the unnecessary things you're talking about? The CA bill amendment that happened. We are at Delhi University's Ramjas College, one of the 3 founding colleges of the institution. Back in 1942, some students of this college joined the freedom struggle during the Quit India movement, which resulted in their arrest. It is also believed that the college hostellers sheltered Chandrasekhar Azad when he was absconding from the British government. Today, Brood is here to speak to students about what they want from the 2024 general elections. Join us as we hear from these young minds. Let's go. Do you mind if you record your answers? Sure. What do you want from this 2024 general elections? The middle class people are suffering, and that is where the government lacks and it should work on. So there should be policies on the middle class people, and focused and implemented also. What kind of policies? Like, can you please elaborate on the same? Proper facilities given to each and everyone. So if what kind of facilities? Facilities like education. In the villages, people are not getting proper education. If I am from Jaipur and I'm comparing myself from the kid from Churu or some lower districts of Rajasthan, I can see the difference. I can see the difference in the government school I have studied and the government school they have studied. So this is where the middle class or the people who are below some good level of income are suffering. It should focus on retaining the youth in the country. Like this brain drain. People are getting educated in this country. My sister is an IITian. She wants to go to abroad. Why? Because opportunities are less here. Even when they have a recession, my sister knows she'll earn in abroad more than here in India. Why? We can say reservation and other stuff. We cannot singularly criticize reservation, but it is. We have less creativity, innovation and opportunities here in India. So it can, the government can create more opportunities. पूरे विश्व में भारत का नाम अब पहले की comparison में अब ज़्यादा है. अब लोग हमें सांस्कृतिक रूप या diversity के लिए नहीं जानते, हमें हमारे technical achievements के लिए भी हमें जाना जाता है. एस जय शंकर सर, वो जिस तरह से हमारे देश को represent कर रहे हैं, एक हनुमान की तरह एक रूप कट करते हैं. हम कई सालों से देखते हैं, सरकार कहती है कि हाँ हम 10 साल में वेटिंग खत्म कर देंगे ट्रेनों की, 5 साल में वेटिंग खत्म कर देंगे, 4 साल में वेटिंग खत्म कर देंगे, लेकिन आज तक वेटिंग नहीं खत्म हो पाएगी. सरकार को काम करना चाहिए, इस सरकार को रोजगार पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि रोजगार क्या होता है, सरकार की गारंटी होती है कि हाँ हम अपना जीवन यापन कर पाएंगे. अब सरकार कहती है कि इसके लिए योजना चलाई हमने, कई सारी इसके लिए योजना चलाई, लेकिन उससे क्या होता है कि कोई आदमी स्किल है लेकिन पर डे 500 रुपये कमा रहा है, सही है, लेकिन अगर 500 रुपये मतलब महीना के 15,000 रुपये, ठीक, बहुत ज़्यादा नहीं हुआ, लेकिन अगर दैनिक चीज़ों के हिसाब से देखें, जिस तरीके से इन्फ्लेशन रेट 5% से ज़्यादा है, ठीक, उस तरीके से देखें तो 500 रुपये भी कम है. सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए. आई स्टिल थिंक दैट वीमेन इन जनरल आर नॉट ट्रीटेड इक्वली. I mean, we have been fighting for equality for a long time, but I still think that there is a lot of discrimination going on as of now. Discrimination where? Discrimination in the work fields, for example. There have been a lot of times where, for example, labor works, where women have been like told that you can't do this because you are a woman. And there have been a lot of discrimination in the paying also. I have seen that, so that's why I feel like that is still going on. And there are still, girls are still scared to walk alone at nights. That should not happen. इस इलेक्शन से हम चाहते हैं कि मोदी जी दोबारा आएं, क्योंकि मोदी जी ने हिंदू राष्ट्र बनाने का काम किया है देश को. आप देख सकते हो पहले सड़कें कैसी थी, कांग्रेस सरकार में सड़कें कैसी थी और अब कैसी हैं. बदलाव देख सकते हो आप छात्रों के बीच में. कॉलेज में आओ, आप कॉलेज कैंपस में आओ, आपको दिख सकता है कि कितनी साफ सफाई रहती है कॉलेज कैंपसों में. The Prime Minister of India, that is Shri Narendra Modi, like I think he should really much, you know, like help
as much as press conference as it can be. So because like press conferences are a mean, you know, to have a true and fair communication with your people, the people who voted him, right? As per the records, there are very, very, very less. Rather than giving speeches, I think it's more important to have more press conference. Mm. So in a way, it will be able to provide citizens what they want to hear. Where do you see India in the next 10 years? After 10 years, I don't think India will be a developed country yet, to be honest. Because we have been developing for a long time as of now. We have been developing since, I don't know, like 50, 60 years. And we have not still developed yet. I think there will be lots of political issues, lots of conflicts that will happen in the next 10 years. Why do you think that? Because I think we have been fighting over unnecessary things in this present time. What are the unnecessary things you're talking about? The CA bill amendment that happened, I mean, that is going on right now. I don't know if it's unnecessary, but people are going into religion over this thing. They're deviating from whatever their initial intentions were, and then they're blaming it on religion. The center has implemented the Citizenship Amendment Act. What are your views on that? I have just one question, that the timing of rolling out it just before the Lok Sabha elections, that why it has been enacted and taken into action at this moment, why not earlier? Because the law became an act in 2019, so why did it take four years to enact it now? I rather not say anything about CA because I have not made my mind over it, but I do think, like, almost what I've read until now, I feel it is a little discriminatory and violating some rules of the constitution. Why do you think it's discriminatory? It is discriminatory against the Muslim people, Muslim community. For some aspect, they are neglecting their rights and they are limiting their rights somewhere. I am not very clear about what it is about. But this is what I've read in the editorials and I've understood with what I've read. CSA सरकार क्या कर रही है? अगर सबको citizenship मिल जाएगी 2024 से पहले, election से पहले, तो उनके voter हो जाएंगे वो. जब इनको citizenship भारत की मिल गई तो जाहिर सी बात है कि BJP को ही देंगे वो. ठीक, इसीलिए बीजेपी कहती कि हम अब की बार 400 पार. सीए का किसी भी व्यक्ति की नागरिकता के छीनने से कोई भी लेना देना नहीं है. मैं रामजस का स्टूडेंट हूँ, ना तो वो जो अगर आसपास जिन कंट्री की बात कर रहे हैं हम, तो वो इस्लामिस्ट कंट्री हैं उसमें, और मुस्लिम जो है इस्लाम से ही बिलोंग करते हैं, तो वो अपने देश से कैसे कट रहे हो सकते हैं? और इस पर ध्यान दिया जाए तो सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है, जो गलत जानकारी पहुँचाने के लिए उन मुस्लिम्स को उन देशों को छोड़कर यहीं क्यों आना पड़ता है, ये भी तो एक क्वेश्चन करने की बात है. हो सकता है कोई साजिश भी तो हो सकती है इस चीज़ के रिगार्डिंग. उनके पास अफगानिस्तान है, ईरान है, इराक है, और जो प्योर जो जहाँ से इस्लाम बिलोंग करता है, तो वो वहाँ भी तो जा सकते हैं. वो वहाँ क्यों नहीं जाते हैं? वो यहीं का बेसिस क्या था? धर्म. दे वॉन्ट अ डिफरेंट कंट्री ऑन द बेसिस ऑफ धर्म. तो अब जो उन्होंने डिमांड करी है जिस चीज़ की, अब उन्हें वो प्राप्त है, वो फिर भी उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे. इवन दे एक्सेप्टेड आवर कंट्री इंस्टेड ऑफ विच दे व्हाट दे वॉन्ट. एक तो अंग्रेजी क्यों बोल दिया ना भाई. एक चीज़ जो है कि यूथ जो है ना, किसी भी कंट्री की हो ना, उसकी जो है ना अपने पॉलिटिकल पार्टीज या ऐसी पार्टी जिसको वो वोट करना चाहते हैं, उनसे काफ़ी ज़्यादा जो है एक्सपेक्टेशंस होती हैं, खासतौर पर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन को लेकर के. भाई वो एक अच्छा रोज़गार, एक अच्छा लाइफस्टाइल जो है वो यूथ को देंगे, ताकि जो है वो ब्रेन ड्रेन कम हो, अपने मुल्क में रहें, अपने घर में रहें. क्योंकि हम टाइम टू टाइम ये चीज़ें देखते हैं कि लोग दूसरे कंट्रीज़ में जाते हैं, बेशक वो पढ़ने जाएँ या जॉब करने जाएँ, लेकिन कहीं ना कहीं आपको उन में डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है. मैं बोलूंगी कि जितने भी छात्र की हम लोगों ने डिस्कशन सुनी है, मुझे ये बड़ी चीज अच्छी लगी कि सबने डिफरेंट डिफरेंट मुद्दों पर बात की है. और मुझे लगता है ये चीज होनी चाहिए, आपको ओपिनियंस लेनी चाहिए कि मतलब जो भी लीडर्स हैं उनके प्रति उनके क्या क्वेश्चंस हैं. इनफैक्ट मुझे बड़ा ये चीज भी सही लग रही थी कि जो जितने भी छात्र हैं उन्होंने बीच में से कुछ ने तो इस तरह के भी क्वेश्चंस किए, लाइक कि टाइमिंग्स जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है, टाइमिंग्स के अकॉर्डिंग तब अगर उन्होंने डिसीजन लिया था तो बाद में क्यों इम्प्लीमेंट किया, ये सारी चीज़ें. फिर ब्रेन ड्रेन को लेकर, फिर एजुकेशन सिस्टम को लेकर, जॉब अपॉर्चुनिटीज को लेकर, मतलब उन्होंने बात की, डिवेलपमेंट को लेकर बात की, और लास्ट में जहाँ पर उन्होंने बात की CAA की. तो मैं एक बात ज़रूर बोलूँगी कि मतलब अगर CAA को जितना हम लोगों ने देखा है और जितना मतलब मैं समझ पाई हूँ,
उसमें यही है कि लाइक अगर किसी भी धर्म का जो इंसान है उसको अपने नेबर कंट्रीज में से अगर कोई प्रॉब्लम है या वह वहाँ पर खुश नहीं है, उसको कुछ डिस्क्रिमिनेशन देखना पड़ता है, तो वो इंडिया जो है वो जा सकता है। और वैसे एक वाकई में लॉजिकल क्वेश्चन है कि अगर मतलब जैसे बीच में उन्होंने मुस्लिम्स की बात की, क्योंकि सराउंडिंग में अगर जितने भी कंट्रीज देखो आपको बहुत ज़्यादा मुस्लिम कंट्री नज़र आते हैं, तो मुझे मुझे नहीं लगता कि कोई मुस्लिम जो है वो मतलब छोड़ के जाना चाहेगा, तो मुझे इसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं समझ में आता। यार ऐसी ये कि मैं जहाँ तक बात करूँ ना, तो मैंने जो एक मेन उसमें एक लाइन पढ़ी थी उसमें ये, जहाँ पे आपको 11 साल बाद पासपोर्ट या नेशनैलिटी मिलती थी वो आपको 6 साल का जो है वो कर दिया गया है। और मुस्लिम कंट्रीज में जहाँ तक बात करो तो भाई अगर आप देखें ना, जो एक मेन प्रॉब्लम जो मुझे नज़र आता है, आप किसी भी मुस्लिम यानी जैसे आप पाकिस्तान से उठ के सऊदीया चले जाते हैं या दुबई कतर कहीं पर भी किसी भी इस्लामिक कंट्री में चले जाते हैं, आपको सबसे बड़ा मसला ये नज़र आता है कि भाई वो आपको नेशनल नहीं करते, आप वहाँ पे पूरी इनफैक्ट आपको डिस्क्रिमिनेशन देखनी पड़ती है वहाँ पे। आप अगर मुस्लिम की कंट्री अगर आप पूरी जिंदगी भी अपनी वहाँ पे जिंदगी के 35 साल 40 साल या आप एंटायर अपनी पूरी लाइफ वहाँ पे गुजार देते हैं, वहीं पर मर जाते हैं, तो इन दी एंड आपकी डेड बॉडी जो है वो आपके कंट्री में जहाँ पर आप रहते हैं वहीं पर जो है वापस आती है। तो ये एक जो है आपको डिस्क्रिमिनेशन जो है वो काफी ज्यादा जो है जो दूसरे इस्लामिक कंट्रीज है उनमें देखने को मिलता है। बीच में जो है डेवलपमेंट की भी जो बात की गई, तो एक चीज जो है वो वाकई मैं कहूंगा कि हम जब इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, मैं पूरे इंटायर सब कॉन्टिनेंट की बात करूंगा कि हम जब यहाँ पर देखते हैं तो हमें उस तरह डेवलपमेंट नहीं देखने को मिलती जिस तरह जो है भाई हम अगर इस एशियन रीजन की बात करें ना, कुछ कंट्रीज ने अपने आप को जो है डेवलप किया है जिसमें सिंगापुर मलेशिया आपको नजर आता है, आपको अगर मैं गल्फ कंट्रीज की बात करूँ आपको वो भी जो है वो नजर आते हैं कि उन्होंने जो है अपने पॉलिसीज आप कह लें उन्होंने इस तरह बना लिया, उन्होंने अपॉर्चुनिटीज इस तरह की ढूंढ ली कि उन्होंने अपने आप को बहुत तेजी से जो है डेवलप कर लिया। लेकिन ऑन द अदर साइड मैं अपने इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात करूँ ना, तो इधर की जो है ना पॉलिटिक्स बहुत ज्यादा आपको डिफरेंट जो है वो नजर आती है, यानी कि आपको जो है ना हर चीज में लांगड़ी डालने वाले जो होते हैं वो बहुत ज्यादा देखने को, हकीकत बात कर रहा हूँ, इवन कि एक गली बननी होती है ना उस गली में भी जो है ना भाई उस गली के जो वो ठेकेदार या नंबरदार जो भी होते हैं वो आपस में लग रहे होते हैं कि भाई शुक्रिया का पोस्टर पे ना हमारी फोटो लगनी चाहिए तो ये गली बनेगी। तो ये जो है ना आपको हाँ मेंटेलिटी या इश्यूज ये बहुत ज्यादा यहाँ पर देखने को मिलता है। इसलिए मुझे भी ये लगता है कि लाइक CA के जो मतलब जो लॉज हैं जितना मतलब हम लोग समझ पाए और आपके साथ डिस्कस किया है उसको देखकर ऑनेस्टली बोलूँ तो मुझे नहीं लगता है कि जो मुस्लिम लोग हैं उनको कोई इशू होना चाहिए इसको लेकर, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये कोई उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, क्योंकि ये इसके अंदर जो कंडीशंस ऐड की हुई हैं वो तो सिर्फ ये है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम रिलीजन को किसी कम्युनिटी की बेस पर हो रहा है तो वो जो है यहाँ पर आ सकता है। भाई देखें जब घर में भूख पड़ती है ना फिर इंसान जो है ना ऐसी जगह पर भागता है जहाँ पर उसे खुशहाली नजर आ रही है और वो ये सोचे कि हाँ भाई मैं अगर फलानी जगह पर जाऊंगा ना मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगी, आने वाले टाइम में मेरे लिए जो है वो आसानियाँ हो जाएंगी। हो सकता है अगर मुझे जो है वहाँ का कार्ड इनके NIC कार्ड जैसे यहाँ पर होता है कोई नेशनलिटी मिल जाए तो हो सकता है कि भाई मैं वहाँ पे आने वाले टाइम में अपना कोई अच्छा सेटअप अपनी अच्छी जिंदगी जो है वो कर सकूं। इस बेस पर मुझे लगता है कि बहुत सारे मुस्लिम जो है वो आना जरूर चाहेंगे कि अगर उनके कंट्री में जैसे अगर पाकिस्तान की बात कर लें फाइनेंशियल सिचुएशन अच्छी नहीं है तो वो डेफिनेटली इंडिया जो है मूव करना चाहिए, क्योंकि अब बहुत सारे लोग ये बात करते हैं कि हाँ अगर उनको मौका मिले तो वो वहाँ पर शिफ्ट हो जाएंगे। देखिए ये चीज अगर देखा जाए आपको अभी भी देखने को मिलती है बहुत सारे लोग जो है वो अफगानिस्तान से पाकिस्तान आते हैं, पाकिस्तान से अगर बात की तो आपके बांग्लादेश में जो है वो जाते हुए नजर आते हैं कि भाई वहाँ पर जो है बिजनेस अपॉर्चुनिटीज जो है वो ज्यादा, इंडिया में भी बहुत ज्यादा लोग जाते हैं अफगानिस्तान बहुत ज्यादा इंडिया में भी जाते हैं बिल्कुल। और लिटरली अगर मैं ये बात करूँ ना कि इंडिया पाकिस्तान के जो है वो हालात अच्छे हों जैसे आपको इंडिया के अफगानिस्तान के साथ नजर आते हैं या आपको जो है बांग्लादेश के नजर आते हैं तो बहुत सारे पाकिस्तानी को इंडिया में भी अपॉर्चुनिटीज जो है वो नजर आए वो यहाँ से वहाँ जो है अपने कारोबार आप कह लेंगे एक्सपेंड करें। और इंडिया से भी जो है भाई बहुत सारे लोग जो हैं पाकिस्तान की वैसे भाई आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं है लेकिन फिर भी कारोबार की अपॉर्चुनिटीज जो है वो हर जगह जो है वो रहती रहती हैं। मेरा हाल अगर अच्छे टर्म्स हों दोनों कंट्रीज के तो फिर तो जाहिर सी बात है बिजनेस तो दोनों कंट्री के लोगों का अच्छा होगा ना। खैर बाकी जो है इलेक्शंस की बात करें तो इंडिया में अभी जो है वो इलेक्शन चल रहे हैं तो भाई मैं फिर वही कहूँगा कि यूथ को या आप आम जो है पब्लिक कह लें उन्हें सिर्फ दो तीन चीज़ें चाहिए होती हैं जिनमें खासकर आती है रोटी कपड़ा मकान, यानी कि आप जो है एजुकेशन हेल्थ एम्प्लॉयमेंट
इन चीज़ों पर जो है गवर्नमेंट फोकस कर ले, इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी, तो आपके बहुत सारे मसाइल जो है ना वो ऑटोमेटिकली हल होना शुरू हो जाते हैं। स्पेशली मिडिल क्लास, क्योंकि हर कंट्री की ज़्यादा होती है तो उनको भी जो है ना बहुत ज़्यादा सहूलतें जब मिलती हैं तो वो उस चीज़ से भी काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई होते हैं। और बाकी हम लोगों ने जितनी भी डिबेट की है भाई इसमें, वो हम लोगों ने फैक्ट्स पर बात की है, लाइक इसमें ये नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहें ना नहीं हमें नहीं चाहिए पाकिस्तान से लोग आए, इट्स नॉट अबाउट कि पाकिस्तान से लोग आए, यानी हर किसी की मुझे लगता है कि ना अपनी अपनी सोच होती है यार। सॉरी आपको इंटरप्ट किया, देखें अगर हम बात करें ना माइग्रेशन की, माइग्रेशन एक बहुत नॉर्मल सी चीज है पूरी दुनिया में, ये आज से नहीं, ये जब से दुनिया बनी है तब से आपको माइग्रेशन जो है होती हुई नजर आ रही है। कोई जो है अच्छे रोजगार के लिए जो है माइग्रेशन करता है, कोई टूरिज्म के लिए माइग्रेशन करता है, तो आपको ये चीज़ जो है बहुत नॉर्मल नजर आती है। तो भाई इस वजह से हम जितनी बात करें ना वो हमने उस चीज पे की है जो हमें यहाँ पर भी जो है वो देखने को मिलती है कि लोग जो है वो क्या चाहते हैं। एनीवे गाइस, ये थी हमारी आज की वीडियो, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। और अगर आपके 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 एरिया में इलेक्शन हो चुके हैं तो किस किस ने वोट कास्ट किया है जरूर हमें बताएगा कॉमेंट सेक्शन में। और इसी के साथ मिलाद लाइक सब्सक्राइब शेयर गुड बाय।